देखिए आप यहाँ पर ये मस्जिद थी और ये स्पीकर जो आपको नज़र आ रहे होंगे किस तरीके से मस्जिद को पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया। स्पीकर तक यहाँ पर देखिए कैसे नीचे उतर के आ गए। अजान यहाँ पर होती थी, दिन में 3-4 बार अजान होती थी, सभी लोग इस मस्जिद में जाते थे और अब इस मस्जिद को ध्वस्त कर दिया गया और अपने आप में एक बड़ी बुलडोज़र कार्रवाई मंगोलपुरी इलाके में आज की जा रही है। देखिए 3 से 4 बुलडोज़र यहाँ पर लगाए गए हैं और लगातार यहाँ पर बुलडोज़रों से जो है मस्जिद और जितनी भी अवैध झुग्गियाँ हैं सबको तोड़ दिया जा रहा है।